चलो एक एक करके आएगा। और ये जानवर का नाम लिखा हुआ है, सब इसका आवाज लिखेगा, कैसे आवाज निकालता है। ठीक है, चलो। रंभाना। भैंस का आवाज कैसा है? चलो घोड़ा का आवाज कैसा है? हिन हिन आना। चलो बहुत अच्छा लिख रही है, लिखो। हाथी का आवाज? चिहाड़ना। लिखो चिहाड़ना, लिखो। सिंघाड़ना। सिंघाड़ना। चलो दूसरा बच्चा, चलो।